तो आज चले गए थे दोस्तों गंगा स्नान करने के लिए, तो शाम हो गया आते आते, क्योंकि हमारे गांव से गंगा जी तकरीबन 13 किलोमीटर दूर है। तो फिलहाल अभी खाना बन रहा है, पूरा दिन भूखे थे। और देखिए खाने में जो है आलू गोभी का सब्ज़ी बना रहे हैं आज हम। तो ये देखिए आलू गोभी जो है मस्त एकदम फ्राई हो रहा है। इसके बाद डालेंगे दोस्तों मसाला, जब अच्छे तरीके से लाल हो जाएगा, फ्राई हो जाएगा। इसमें 3 चीज़ है, आलू गोभी और ये देख सकते हैं ये है सोयाबीन। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, और फॉलो कर लीजिए आप सब।